साल आते हो तो यहाँ से खुश होके जाते हो या हाँ हर साल आते तो खुश होके जाते हैं क्योंकि ना किसी में तो हम सेल बिजनेस करते करते लेकिन आ रहा है जैसे कि हमारे मम्मी पापा पहले से आते हैं अब मम्मी पापा के जमाने से हम यहाँ आ रहे हैं अब हम भी बुजुर्ग हो गया हम भी यही अभी यही आ रहा है भैया इसको क्या बोलते है

એ લોકો ક્યાંથી આવે છે કેટલા વર્ષોથી આવે છે આ તમામ પ્રકારની આપણે આજે માહિતી એક્સપ્લોર કરીશું તો ખાસ કરીને આ વિડીયો જોવાનું ચૂકતા નહીં અને વિડીયોમાં મજા આવે આપને તો લાઈક શેર અને સબસ્ક્રાઈબ કરવાનું ભૂલતા નહીં તો ચાલો આપણે જોઈએ તિબેટીયન માર્કેટ ભાવનગર મિત્રો આપણે આવી ગયા છીએ અત્યારે તિબેટીયન વુલન માર્કેટની અંદર જે તમે જોઈ રહ્યા છો આ જે તિબેટીયન વુલન માર્કેટ છે એ ઘણા સમયથી જેને કહેવાય ભાવનગરની અંદર આ લોકો દરેક પ્રકારની જે વસ્તુ હોય છે ગરમ એ વેચવા માટે આવતા હોય છે અને અડતાલીસ એટલે કે ફોર્ટી એટ જેટલા એમના સ્ટોલો આવેલા છે જે તમે જોઈ રહ્યા છો અને ખૂબ જ મોટા પ્રમાણમાં અને આ લોકોની કંઈ ક્વોલિટી અલગ હોય છે અને વર્ષોથી આ લોકો આ વુલન માર્કેટ જે છે એનું સંચાલન કરતા વસ્તુઓ તે લોકો વેચે છે અને આ લોકો જે છે એ ખરીદવા માટે તે લેતા આવી ગયા છે આપણા જે ગુજરાતી લોકો છે એ લોકો ભાવનગર ની જનતા રે મજા આવે છે એ લોકો આવતા હોય છે તો આવી તમામ પ્રકારની નાના બાળકોની વસ્તુ છે જેકેટ છે એ બધું

सो पूरा मिलेगा अभी अभी कौन सी स्टाइल चल रही है अभी चारी सबसे ज्यादा जो होता है रिगोसिबल होता है ना बेबाजू पहनने वाला तो एक दो सिंपल दिखा सकते हो आपको हां आपको दिखा देगा मैं जी ये का होता है ये कहाँ पर होता है आन, बाहर नेवी ब्लू है अंदर ग्रे कलर है दोनों साइड पहन सकते हैं 2 इन 1 2 इन 1 दोनों साइड पहन सकते हैं इसकी क्या रेट है

आपका नाम क्या मेरा नाम वांग जोर वांग जोर हम तो हमने नाम नहीं समझाई बराबर डिजाइनो भावनगर में बहुत ओची जोवा मळे छे તમે જોવો છો જોવો એક થી એક लेडीज़, जेंट्स तमाम नी माटे हां ना ना बेबी ए भैया वो क्या है ये ये जो पिंग वगैरह है ना वो दिखाओ ना वो लेडीज का है ना हाँ देख दर्द ठीक है ये लेडीज है या जेंट्स के बच्चों के लिए लेडीज के लिए जो लेडीज जेने कहवा के, के नानी छोकरी माटे ये खूबज बेस्ट अने खूबज सारी वस्तु है जो कई नवी प्रकार नी इसकी कीमत क्या है भाई नौ सौ रुपये नौ सौ रुपये

क्या पोंचू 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 ये अभी लेडीज के लिए ही है ना हाँ लेडीज के लिए इसकी क्या कीमत है आठ सौ आएगा आठ सौ में आएगा मतलब तो। प्योर गर्म एकदम पूरा गर्म है ऊन वाला ना ये ये अभी इसी साल ही देखा है इसको नया वाला है ऐसा है कुछ नया वाला ही ऐसा नया वाला माया है नया वाला है नया जो आमा जो अलग अलग जो छे तब जी रहा छो

તો મિત્રો જો આ જે છે ને તમામ પ્રકારની લેડીઝ ની વસ્તુઓ અહીંયા છે અને આ મેડમ ને આપણે પૂછશું એ આપણને દરેક પ્રકારની જે અત્યારની હાલમાં જે લેડીઝ ને કઈ કઈ વસ્તુઓ જોયે છે એ તમામ પ્રકારની વસ્તુઓ ને આપણને ફોલો કરવા છે કેસે હો મેમ અભી જો આપી ભાવનગર મેં આયે ભાવનગર કેસા લગતા હે ભાવનગર તો બહુ અચ્છા હે ઓર ભાવન સબસે જ્યાદા ભાવનગર કી લોગ બહુ અચ્છી હે ઈમાનદાર હે अच्छा लेडीज को रिस्पेक्ट करता है फिर बहुत अच्छा लगता है यहां हर पे। साल आते हो तो से खुश होके जाते हो या हाँ, हर साल आते खुश तो जाते है क्योंकि तो हम सेल बिजनेस करते करते लाइक रिलेशन भी हो जाता है आई मीन लाइक नॉट इन दैट रिलेशन बट लाइक है ना फ्रेंड्स जैसा है ना ऐसे भी बन जाते हैं सो so, अच्छा लगता है डेली कस्टमर भी बन जाता है ना तो अभी आप जो जो आपके पास आइटम है अभी लेडीज में है कौन सी ज्यादा चल रही है नई कौन सी वाली है अभी उसे हमको बताओ थोड़ा रेट बताओ हमारे व्यूअर्स को अच्छा लेडीज में हमारा आइटम्स होगा लेडीज स्वेटर्स है हाफ स्वेटर्स है फुल स्वेटर्स है जैकेट्स है और स्टोलस है शॉल्स है अभी मेरे पास नया आइटम तो ये है जैसे कि ये है

ओल्ड एज से तो न्यू पसंद करेगा ना नहीं तो सबको पसंद करता है ये मेरा नया है वैसे भी माल सब तो है नया नया ही आइटम आता है पर ये थोड़ा यूनिक है अलग ये कितने है। का होगा मैम ये वाला 1150 का है प्योर ऊन है बट अपने उधर से ही बना के आप ये लाते हो ना तिब्बत हाँ, से ही हाँ, तिब्बत से तो नहीं है पर हम बना के भी फैक्ट्री से भी लाते हैं ऐसे भी होते हैं मतलब प्योर माल एकदम मिलेगा हाँ, माल माल तो जाएंगे तो भी ऐसा नहीं मिल सकता हाँ, ऐसे जैसे ना किसी तो ऑनलाइन ओन, से कुछ लेके फोटो लेके दिखाता है ना पर वो अवेलेबल हमारे पास नहीं होगा पर हमारे जो लाइक प्रोडक्ट होगा वो ऑनलाइन में अवेलेबल नहीं होगा जी वो श्योर है पर हमारे प्रोडक्ट जो है न लॉन्ग लास्टिंग और क्वालिटी में बहुत बेस्ट है लाइक वो रिव्यूज भी आता है सब लोग बोलते हैं कि लाइक व्यूज भी देते हैं कि अच्छा है बोल के ना फिर और उस, उसकी वजह से तो सब आता है हाँ जी अभी भावनगर वाले लोग को क्या कहना चाहोगे आप मैं भावनगर वालों को कहना चाहती हूँ कि आप लोग यहाँ में आए और सामान देखे और आपको गमी लगी तो और आप लोग यहाँ परचेज करें मैं बोलना चाहती हूँ हाँ जी थैंक यू तो मित्रों साल घनी मोटी है जो

छे ने कलर ही खूब बेस्ट छे એટલે આજે આ ભાઈ ને પહેલી વાર આપણે જોયા ગુજરાતી બોલી જાય બરાબર છે દેખ કે નામ હે આપકા मेरा नाम नीत है सर मैं देहरादून से बिलोंग करता हूं एंड यहां पे सेल्समैन की जॉब करता हूं मेरे को इधर नाइन इयर्स हो गए हैं मेरा 570 से स्टार्ट है 572 1500 तक की रेंज में आएगा और उसके बाद आपको हाफ जैकेट वेलवेट मतलब हमारे पास लास्ट रेट हमारा 2480 है उससे ऊपर हमारी लिमिट नहीं होती है यहाँ पर लिमिट के हिसाब से अभी थोड़ा अपने को अभी जो ज्यादा लोग मांगते हैं एक दो जैकेट अपने को दिखाओ हाँ आपको मैं जैकेट दिखाता हूँ एक दो आप चेक करिए तो मित्रों आपने जेने एक बे जैकेट बताओ से कि अत्यारे केवा अत्यारे जैकेट हाले छे ने शू जैकेट मां नवीनता जो आज जैकेट छे ये बताओ इसको इसको कौन सा जैकेट बोलते हैं ये है हमारा वॉशिंग जैकेट ना कॉटन हाँ कॉटन में आता है ये और हैवी है कॉटन है अंदर पूरा अंदर पूरा इसमें वेलवेट का फर आएगा बाकी ऊपर पूरा कॉटन आता ये है ये कितने का है प्राइस इसकी ये आपको पड़ेगा सर 2400 सौ रेंज का आ चौबीस सौ तो मित्रों आज आप जो तिबेटियन वुलन मार्केट है जो शरणार्थी है એમના જે આખો જે સ્ટોલ છે એની આપણે મુલાકાત કરી આની અંદર અડતાલીસ જેટલા સ્ટોલો આવેલા છે બરાબર છે અને દર વર્ષે આ લોકો જે છે એ ભાવનગરના જે આપણે કહેવાય જવાહર મેદાન એટલે ગઝડીયા ફિલ્ડની અંદર આવતા હોય છે અને જેને કહેવાય કે પોતાની જે આર્થિક રીતે જે કઈ કમાણી હોય છે એ લોકો અહીંથી કરતા હોય છે અને ખૂબ રાજી થઈને જતા હોય છે તો ખાસ કરીને આ જે તમામ સ્ટોલ છે એનું સંચાલન કોઈ એક વ્યક્તિ કરતા હોય છે જેવી રીતે દરેક જગ્યાએ એક વડા હોય છે પ્રમુખ હોય છે એને નીમવામાં આવે છે તો આજે આપણી હારે જે તેમના જે આ તિબેટીયન માર્કેટ વુલન માર્કેટના જે પ્રમુખ છે તેની સાથે આપણે મુલાકાત કરીશું તેમની સાથે વાતચીત કરીશું કે તેને ભાવનગર કેવું લાગ્યું કેટલા વર્ષોથી આવે છે કેવી કેવી વસ્તુઓ એ લઈને આવે છે તો એ તમામ પ્રકારની આપણે તેમની સાથે વાત કરીશું કેસે હો મજે મે હાં જી મે આપકા નામ ક્યાં હે મેરા નામ ચંદ્રમ સંગમો હે તો આપણે નામ તો તમે સાંભળ્યું પણ એ નામ માં તમને કઈ વસ્તુ સમજાશે નહીં પણ ખાલી એટલું સમજાશે એ શું બોલ્યા એ બરાબર છે તો આપકો ભાવનગર કેસા લગા भावनगर बहुत अच्छा है हम काफी साल से यहाँ आ रहे हैं जैसे कि हमारे मम्मी पापा पहले से आते है अब आ, मम्मी पापा के जमाना से हम यहाँ आ रहे हैं अब हम भी बुजुर्ग हो गया हम भी यही अभी यही आ रहे हैं क्योंकि अच्छा लगा इसलिए हम यहाँ आ रहे हैं आप कितने सालों से यहाँ आ रहे हैं आप कह रहे हो तो आपके मम्मी पापा के साथ आ रहे हैं तो कितने साल के आप थे तब तो भी आते थे और अभी आपकी कितनी उम्र है तो अभी अब आप आ रहे हो मेरा वहाँ पहले हम लोग यहाँ सन उन्नीस में है ना यहाँ शुरू किया भावनगर में हमारा दुकान शुरू किया हुआ है मम्मी पापा के जमाना से फिर आज उस समय तो हम लोग छोटा था जैसे मेरा जन्म हुआ उन्नीस को है ना उन्नीस में मेरा जन्म जन्म हुआ है मम्मी पापा लोग उन्नीस से आता है यहाँ पर तब से है ना हम यहाँ आए तो फिर है ना यहीं मम्मी पापा के ज़माना से यहीं गुजरा हमारा अब हमारा भी यही जिंदगी मतलब यही सर्दी में है ना भावनगर में हर साल सर्दी में चार महीना आता है ना हमारा जिंदगी भी लगभग यही गुजर गया तो मैम आपके जो अभी है, यहां है? यहां स्टॉल है यहाँ कितने स्टॉल है यहाँ अड़तालीस स्टॉल है यहाँ पर अड़तालीस स्टॉल है और आ, सभी दुकानदार मतलब अलग अलग है मतलब सभी अलग अलग रहते आ, है अलग अलग स्टॉल लगाते है सब है ना ऐसे है जैसे कोई साउथ से आता है साउथ से आता है बेंगलोर की तरफ से कोई नॉर्थ से आता है उत्तराखंड से कोई है ना वहाँ हिमाचल से आता है हम लोग है ना वैसे हम लोग तो शर्नाथ है यहाँ पर फिर वो लोग आते हैं तो हम लोग है ना ये पहले से हम यहाँ से जाते समय हम बात करके जाता है कि अगले साल किस तारीख में यहाँ पहुँचना है कौन सा महीना में यहाँ पहुँचना है वो हम पहले से बात करके जाता है यहाँ से फिर है ना उसी तारीख अगर दिसंबर अक्टूबर दस तारीख को यहाँ होगा तो सबको अक्टूबर दस तारीख को यहाँ आना पड़ता है सब उस दिन मीटिंग बिठाता है फिर यहाँ पर मकान ढूंढना सब जगह का वो क्या क्या, क्या बोलते हैं एप्लीकेशन देना जगह वहाँ कलेक्टर साहब के यहाँ एप्लीकेशन दे के जगह का परमिशन लेता है फिर वहाँ पुलिस स्टेशन में परमिशन लेना पड़ता है सब कुछ है ना ऐसा करके मतलब कानून कायदे के हिसाब से ना हम लोग यहाँ चलना पड़ता है एकदम नियम नियम के मुताबिक भारत का सरकार का जो मतलब यहाँ क्या बोलते हैं गुजरात सरकार है ना जो उनका जो नियम है उसके मुताबिक हमें चलना पड़ता है अभी हम आपकी जो क्वालिटी की बात करें तो आपके पास जो लेडीज जेंट्स जो जैकेट होते हैं, शॉल होते हैं, हाँ। इसमें आपकी क्वालिटी कैसी रहती है क्वालिटी अच्छा रहता है क्योंकि ना हम यहाँ इतना साल से आ रहे हैं तो मतलब पब्लिक का वो बहुत अच्छा मिलता है हमें ना? Uh, क्योंकि यहाँ हमारा यहाँ है ना ग्राहक ज़्यादातर है ना यहाँ स्टॉल बहुत सारा स्टॉल होता है बाजार में भी होता है यहाँ पर सब हर जगह होता है मतलब भावनगर का आजू बाजू भी होता है जैसे कि तलाजा में है यहाँ आजू बाजू क्या बोलते हैं बोर्डर में है सब कुछ है लेकिन हमारा ग्राहक बॉर्डर से भी आता है यहाँ पर कोई ना तलाजा से भी आता है ऐसे है, मतलब ना क्योंकि हमारा क्वालिटी होगा ना क्वालिटी है क्वालिटी के हिसाब से ने बोलता है कोई बोलता है हमारा ये तुम्हारा जर्सी है हम पंद्रह साल से पहन रहा है कोई बोलता है बीस साल से पहन रहा है कोई कोई तो रिपेयरिंग के लिए भी यहाँ आ जाता है जो पहले का पहना हुआ जो है ना वो रिपेयरिंग